और ये काफ़ी बड़े बड़े ओले गिरते हुए यहाँ पे। भयानक नज़ारा मौसम का। इतने दिनों से जो गर्मी पड़ रही थी सर, मेरे को लग रहा है टेंट के अंदर हवा पानी आ सकता है। ये देखो भर गया सर, वन साइडेड जा रहा है, काटना पड़ेगा। अंदर आ सकता है सर पानी पूरा, और ये भर गया है पूरा।